कहाँ से आए हैं? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट। किसको ढूंढने के लिए? मैं अपना लड़का का। क्या नाम है उनका? सूरज कुमार। तो वो कोरोमंडल में निकल के कहाँ जा रहा था? वो चेन्नई जा रहा था काम के लिए। जी। तो अभी आप वापस आए तो यहाँ पे आज पहुँचे? आज अभी ये पहुँचे हैं यार। कुछ पता चला उनका? पता नहीं चला है अभी।